Ujjain. So you are here, but ticket is not confirmed. So I am going to back Morbi. That is the condition. We are not getting waiting ticket also. From I am going to Ujjain. I came here to say you all. वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज के वीडियो में हम शूट करेंगे ब्लॉग वीडियो जो होने वाला है मोरबी से उज्जैन तक का, जो कि पूरे 13 साल से बाद आज हम बैठेंगे ट्रेन में और चलते हैं ब्लॉग में आगे। तैयार होकर निकल गए हैं उज्जैन के लिए। ट्रेन है 2:30 बजे और अभी हम टाइम बजा है 12 बजे। यहाँ से स्टेशन पड़ता है कुछ 25 से 30 किलोमीटर। तो सीधा मिलते हैं स्टेशन पे 6 मिनट होकर के। तो अभी हम पहुँच चुके हैं महाकाल रेलवे स्टेशन और अंदर तरीके देखते हैं अपनी बोगी नंबर कहाँ आएगी। इससे पहले करेंगे नाश्ता। तो हमने मंगा लिया समोसा खाने के लिए। 1 घंटा वेट करने के बाद जाके हमारे दोस्त आ गए रेलवे स्टेशन पे। Ujjain. So you are here, but ticket is not confirmed. So I am going to back Morbi. That is the condition. We are not getting waiting ticket also. From I am going to Ujjain. I came here to say you all. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up the flame. Don't say I didn't want that. This might hurt, but that's just karma. Better take that. Call it payback. Don't say I didn't want ya. Stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just तो फाइनली अभी हम 2:30-3 बजे पहुंच चुके हैं महाकाल की नगरी उज्जैन। और यहाँ से बाहर निकल के फिर पकड़ेंगे ऑटो पकड़ के फिर कोई चलेंगे होटल बुक करेंगे। तो अब मिलते हैं सीधा होटल पे। फाइनली 4-5 गेस्ट हाउस और होटल्स पूछने के बाद हमारे बजट में बैठा है प्रिंस गेस्ट हाउस। तो अब चल के दिखाते हैं अंदर की सुविधा, जो कि हम 5 लोग हैं तो उसके लिए हमें रूम भी बड़ा चाहिए होगा। चलिए देखते हैं रूम अंदर। तो ये रूम है, 4 लोग ऊपर और 1 नीचे सो सकता है। तो अब मिलते हैं सीधा नेक्स्ट ब्लॉग कल के में, जो कि महादेव के दर्शन करने चलेंगे वहाँ। तब के लिए टाटा बाय बाय।